हाँ ऐसे बोल। करेंगे ना अपन काम। ये नसीम देख कितना फर्क है बे। ये देखो पूरा बाल बाल जैसा दिख रहा है ये, और ये देखो पूरा कॉटन जैसा दिख रहा है। ये कॉटन टाइप है ना। हाँ सिरेमिक है। ये ट्राई करेंगे भाइयों। ये वाला ट्राई करते हैं अपन। हाँ। आ जाओ। अपन थोड़ा कम ही भरते इसमें, ट्राई करो। फिर फायरिंग चेक करेंगे नहीं क्या। हाँ लगा तो अपन ज़्यादा डालेंगे और डालेंगे। अभी इसका हमें पता नहीं भाइयों। कैसा परफॉर्मेंस है इसका क्या है, हाँ थोड़ा सा डाल के चेक करेंगे। अपने को लगा तो और भर देंगे अपन। फिलहाल ट्राई करेंगे थोड़ा भर के। कितने में पड़ा है? 1400 रुपये का। थोड़ा कचरा डब्बे में डालिएगा फिर भी भर। तो भैया हमने चलाई अभी, लेकिन साउंड का इम्प्रूवमेंट समझ में नहीं आ रहा है। तो कल मैं और नसीम सुबह राइड करेंगे बड़े हाईवे पे, या कोई बड़े रोड पे राइड करेंगे, और वहाँ पे सुनाएंगे आपको कि एग्जैक्ट साउंड में कितना इम्प्रूवमेंट दिख रहा है। थोड़ा डालेंगे तो भाइयों इसमें थोड़ा ग्लासफुल डालेंगे हम। अभी भी साउंड परफेक्ट नहीं लग रहा है, फिर उसके बाद उसका टेस्ट राइड लेंगे। तो साउंड बराबर नहीं आने की वजह जो है वो अभी, वो जो पुराना ग्लासफुल था हमारा वो थोड़ा लो क्वालिटी का था। नसीम ये लगा के ना जोर से भगा गाड़ी तो वो ग्लासफुल परफेक्ट सेट हो जाएगा। हाँ तो ग्लासफुल एक बार सेट हो गया, उसके बाद अपन इसका कंपैरिजन दिखाएंगे। तो लो क्वालिटी का ग्लासफुल थोड़ी देर चलता है, फिर वापस उसका साउंड ख़राब होने लगता है। ये प्रीमियम वाला जो ग्लासफुल है, हाँ महंगा है, लेकिन 1 kg आता है ये 1200 रुपये में। तो वो कम से कम साल भर तो चलेगा। हाँ आराम से चलेगा। ये एक भी 1 kg था ना। हाँ तो ये हमने फ्लिपकार्ट से मंगाया था। ये भी 1 kg 500 में ये आता है, और ये 1000, ऑलमोस्ट डबल प्राइस है, लेकिन क्वालिटी में बहुत ह्यूज डिफरेंस है। ये कैसे बाल बाल जैसे दिख रहा है, बुड्ढी के बाल, जो क्या बोलते हैं उसको, बुड्ढी के बाल, वो स्वीट स्वीट रहते हैं, उसको क्या बोलते हैं? हाँ बुड्ढी के बाल बोलते हैं। तो बुड्ढी के बाल जैसे दिख रहा है ये पूरा कॉटन जैसा है, ये सिरेमिक है। टाइट हो रहा है क्या लूज हो रहा है? लूज है, कर दे टाइट कर दे। बगदाद अभी चल। तो भाई हम लोग जा रहे बगदाद चाय पीने। बगदाद बोले तो हमारे इधर भी एक बगदाद है।
दो मिनट के लिए चाय पीते हैं, फिर चलते हैं गैराज पे। ये बगदाद चाय, यहाँ पे ईरानी चाय मिलती है। ये बगदाद बोले तो किधर है? अफगानिस्तान ना? और बगदाद किधर है? मैं इधर अफगानिस्तान बोल रहा है, ईरान में रहता है। आतिफ भाई आ गए। चाय पियेंगे ना तू? चलो चाय पियेंगे। भाइयों इसका अभी स्टैंडिंग पे आपको साउंड सुनाएंगे, और जो पहले वाला ग्लासफुल था उसका साउंड, दोनों का कंपैरिजन आप देख लीजिएगा। तो भैया नॉर्मल ग्लास वाले का साउंड सुनिएगा यहाँ पे। घर बंद। तो भाइयों दोनों का साउंड कंपैरिजन आपने देख लिया है, और आपको उनमें से कौन सा पसंद आया? नॉर्मल वाला ग्लासफुल का पसंद आया या प्रीमियम वाला ग्लासफुल का पसंद आया? आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लेकिन मुझे प्रीमियम वाला बहुत पसंद आया है। और आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड गुड बाय।